इंजीनियर्स ने एक ऐसी मशीन बनाई है जिसमें बस एक बटन दबाने पर ही पेड़ अपने आप कटकर नीचे गिर जाता है। तो अब सोचने वाली बात ये है कि आखिर ऐसा होता कैसे। देखिए, आजकल पेड़ काटने के लिए लेजर टेक्निक का यूज किया जा रहा है। इसमें पेड़ को जहाँ से काटना होता है उस एरिया में हाई इंटेंसिटी लेजर बीम डाली जाती है। जब ये बीम पेड़ से टकराती है तो उस एरिया में पेड़ की लकड़ी को जलाकर वेपोराइज कर देती है और इसलिए पेड़ तुरंत उस जगह से कटकर नीचे गिर जाता है।